बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए न्यू जॉब लेकर आया हूँ जो कि एयर ब्लू एरोप्लेन में जॉब आई हुए हैं, जिसमें आप पूरे पाकिस्तान से आप अप्लाई कर सकते हैं। कौन सी जॉब आई हुए हैं, कितनी जॉब आई हुई हैं और इसमें कैसे अप्लाई करना है, सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच करना आपने और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना है। दोस्तों इसमें जॉब आई हुए हैं, पोजीशन की बात करें तो कैबिन क्रू की जॉब है। और नेक्स्ट यहाँ पर जो है लोकेशन देख सकते हैं, मुल्तान और लाहौर में आपको हायर कर सकते हैं, यानी कि आप अप्लाई पूरे पाकिस्तान से करेंगे और इन शहरों में आपको हायर करेंगे। और कराची की भी जॉब आई हुई हैं और हर शहर की जॉब आई हुई हैं, वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पर देखें दोस्तों, हाइट जो है वो भी देख सकते हैं, वेट। और यहाँ पर जो है ये फ़ीमेल के लिए जॉब है, 18 से 28 साल आपकी जो एज होनी चाहिए, इंटरमीडिएट और इक्वलेंट यहाँ पर देख सकते हैं। स्किल जो है स्ट्रांग कम्युनिकेशन, इंग्लिश, उर्दू यहाँ पर देख सकते हैं, सारी डिटेल मेंशन है। ये फ़ीमेल के लिए और मेल के लिए यहाँ पर ये अवेलेबल हैं, जो कि कराची एयरपोर्ट के लिए है। ट्रेनिंग प्रोग्राम है, इसमें मेल जो है इजीली अप्लाई कर सकते हैं। फ़्लाइट सर्विस के लिए ये जॉब है। एक्सपीरियंस जो है नॉन, यानी कि कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर नहीं है, फ्रेश वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है मज़ीद जॉब यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो है इस्लामाबाद एयरपोर्ट के लिए हैं, यहाँ पर ये मुल्तान एयरपोर्ट के लिए हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी जॉब नज़र आएंगी, जो कि आप इजीली जो है यहाँ पर आप मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और इंटरमीडिएट जस्ट आपके पास तालीम होनी चाहिए, ज़्यादा तालीम वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपके पास इंटरमीडिएट है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसकी मज़ीद इंस्ट्रक्शन आपने देख लेनी है, और इनका जो अप्लाई करने का तरीका है दोस्तों वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दोस्तों इसमें अप्लाई करने के लिए आपने सबसे पहले गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, और यहाँ पर आपने एक वेबसाइट सर्च कर लेनी है। वेबसाइट का नाम है alertjobsnext.com। alertjobsnext.com गूगल पर सर्च करेंगे तो आपके सामने alertjobsnext.com की जो ओरिजिनल वेबसाइट आपके सामने ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद आपको ये फर्स्ट ऑफ ऑल जॉब नजर आएंगी, न्यू एयर ब्लू एयरप्लेन कैबिन क्रू जॉब 2024। यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने ये जॉब अवेलेबल हैं। बिल्कुल फ्रेश वाले अप्लाई कर सकते हैं, कोई एक्सपीरियंस रिक्वायर नहीं है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ये जो जॉब हैं, आप फीमेल हैं तो इजीली आप यहाँ पर जो है जॉब हासिल कर सकते हैं। मेल के लिए भी बहुत ज़्यादा जॉब हैं, तो यहाँ पर आप भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बैंक इस्लामी इंटरप्राइज रिस्क मैनेजमेंट में जॉब है। अगर मज़ीद जॉब देखना चाहते हैं तो बैंक इस्लामी में ये भी जॉब है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर बैंक अल हबीब टेक्निकल डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट की जॉब है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान रिलेशनशिप मैनेजर की जॉब है, ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद दुबई इस्लामिक बैंक ग्रेजुएट ट्रेनिंग प्रोग्राम है, ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। जस्ट सीवी भेजनी है। बैंक अल-फलाह में काउंटर सर्विस ऑफिसर की जॉब है, ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद NRSP माइक्रो फाइनेंस बैंक लोन ऑफिसर की जॉब है, तो ये भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत सारी जॉब नजर आएंगी, गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब, बैंकिंग जॉब। तो आप इजीली यहाँ पर जो है कोई भी जॉब हासिल कर सकते हैं। तो रीड मोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आप एयर ब्लू में जॉब हासिल करना चाहते हैं तो इस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारी मज़ीद भी जॉब नज़र आएंगी। यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप जो है यही देखना चाहते हैं, ये जॉब यहाँ पर कैबिन क्रू की थी, ये भी देख सकते हैं। उसके बाद ऐड अवेलेबल है। उसके बाद मज़ीद ऐड यहाँ पर ये अवेलेबल हैं, तो आप यहाँ पर जो है इनको भी देख सकते हैं, रीड कर सकते हैं, क्वालिफ़िकेशन वगैरह मैच कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा कैरियर का, तो यहाँ पर आपने कैरियर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जब कैरियर के ऑप्शन पे दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। एयर ब्लू का जो पेज है यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएगा, और यहाँ पर आपको ये मल्टीपल जॉब नज़र आएंगी, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको डिपार्टमेंट नज़र आएंगे, जिस भी डिपार्टमेंट में आपको हायर करेंगे, और यहाँ पर आपको बहुत सारी जॉब नज़र आएंगी। अगर इनमें से जो भी आप जो है डिटेल देखना चाहते हैं जिस भी जॉब की, ये ISB का मतलब है इस्लामाबाद, और LHE का मतलब है लाहौर, और उसके बाद MUX का मतलब मुल्तान, तो यहाँ पर KHI का मतलब है कराची। तो यहाँ पर आप कोई भी आप जो है जिस पर भी क्लिक करेंगे उसकी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। इसी तरह यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे, जो हमने जॉब डिस्कस किए हैं उसकी जो जॉब देखना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखें दोस्तों, फ़्लाइट सर्विस में ये जो जॉब हैं कैबिन क्रू की ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है मेल फीमेल इसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कैबिन क्रू ट्रेनिंग है, ये भी। उसके बाद कैबिन क्रू ये भी है, कैबिन क्रू ये भी है। तो यहाँ पर आप जो है ये मल्टीपल जॉब अवेलेबल हैं, 20 से ज़्यादा जॉब अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर आप जो है ये देख सकते हैं, कैबिन क्रू जो फर्स्ट ऑफ ऑल है 9 जॉब हैं। इसी तरह नेक्स्ट ये कैबिन क्रू 20 है, और उसके बाद कैबिन क्रू 20 है। इसी तरह यहाँ पर मल्टीपल जॉब हैं, और यहाँ पर जो है
आप इनमें से जिस पर भी क्लिक करेंगे उसकी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर देखें दोस्तों, ये जो है मैंने क्लिक किया और यहाँ पर नो जॉब अवेलेबल है और नॉन एक्सपीरियंस रिक्वायर नहीं है, जस्ट फ्रेश वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर देखें आपके सामने बहुत सारी जॉब अवेलेबल हैं, आप इनमें से जिस पर भी अप्लाई करना चाहते हैं जस्ट उसके आगे आपको ये ऑप्शन नज़र आ रहे हैं, तो इस पर क्लिक करेंगे उसकी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी, जिसकी भी डिटेल देखना चाहते हैं। तो यहाँ पर कैबिन क्रू के आगे ये KHI का ऑप्शन है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो इसकी डिटेल आपके सामने ओपन हो जाएगी। तो ये जब डिटेल ओपन हो जाएगी तो यहाँ पर आपने जो है जब डिटेल देख लेंगे तो यहाँ पर डिटेल देखने के बाद यहाँ पर नीचे ये अप्लाई फॉर दिस जॉब का ऑप्शन, दिस पोजीशन का ऑप्शन है, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो हर जॉब की डिटेल देखने के बाद आपको ये ऑप्शन नज़र आएगा। तो जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये फॉर्म आ जाएगा जिसको आपने फिल करना है। फिल कैसे करना है, सबसे पहले आपने यहाँ पर जो है टाइटल सेलेक्ट कर लेना है कि आप जो है मिस्टर हैं या मिसेज़ हैं, यानी कि अगर आप मेल हैं तो मिस्टर, अगर आप फीमेल हैं तो मिसेज़ कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है फर्स्ट नेम अपना देना है, उसके बाद मिडिल नेम, उसके बाद लास्ट नेम यानी कि फैमिली नेम, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है स्ट्रीट एड्रेस लिखना है, उसके बाद सिटी शहर लिखना है, उसके बाद स्टेट प्रोविंस सूबा अपना सेलेक्ट कर लेना है कि आपका सूबा कौन सा है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है पोस्टल कोड, अपने डाक का जो कोड होता है वो इंटर करना है, अगर नहीं आता तो गूगल कर लेंगे, गूगल पर आपके सामने आ जाएगा, यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। उसके बाद ईमेल एड्रेस लिखना है और नेक्स्ट यहाँ पर फ़ोन नंबर देना है। ईमेल एड्रेस लाजमी देना है, उसी पर ही आपको जो है ईमेल आता है कि आपका टेस्ट फलां डेट को है, तो उसके अपने जो है यहाँ पर ईमेल एड्रेस लाजमी देना होता है। उसके बाद फ़ोन नंबर भी लाजमी देना है, मोबाइल फ़ोन नंबर यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद ID टाइप है, ID टाइप में यहाँ पर जो है बताना है कि आपका नेशनल आइडेंटिटी कार्ड है या फिर कोई और है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है ID नंबर, तो अपना जो ID का नंबर है वो इंटर करना है। बर्थ डेट आपने बतानी है अपने ID कार्ड की मुताबिक, जो है डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, डे मंथ और ईयर आपने सेलेक्ट करते जाना है। उसके बाद कंट्री अपना चूज़ कर लेना है, आपका कंट्री कौन सा है, तो यहाँ पर आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एजुकेशन ट्रेनिंग एंड स्किल है, तो यहाँ पर आपने सबसे पहले सेलेक्ट कर लेना है कि आपके पास कौन सी डिग्री है। तो यहाँ पर हाई स्कूल डिप्लोमा सर्टिफिकेट या 12th ग्रेड है या फिर आपके पास कोई और डिग्री है, तो यहाँ पर आप जो है मिनिमम आपके पास हाई स्कूल डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होनी चाहिए, यानी कि FFSC वगैरह आपके पास जो है इंटरमीडिएट तालीम होनी चाहिए, तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर मज़ीद आपके जो है बड़ी डिग्री है तो यहाँ पर नीचे वाले भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर नेम अपना देना है, कॉलेज का नाम जिस कॉलेज से आपने ये डिग्री की। उसके बाद सिटी शहर लिखना है जिस शहर से आपने डिग्री की। क्वालिफ़िकेशन बताएंगे कि क्वालिफ़िकेशन में आप जो है डिप्लोमा सर्टिफिकेट, यानी कि आपने अगर FFSC की है उसकी सर्टिफिकेट होती है, अगर आपने कोई डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वगैरह यहाँ पर जो है डिप्लोमा वगैरह किया है तो इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद सब्जेक्ट आपने लिखना है कि आपने जो डिग्री किया उसके मेन सब्जेक्ट कौन से थे, वो यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। उसके बाद ग्रेजुएशन ईयर बताएंगे कौन से साल आपने जो है डिग्री की, तो यहाँ पर आप वो सेलेक्ट कर सकते हैं ईयर। इसी तरह अगर आपने बैचलर किया तो बैचलर भी देंगे, उसके बाद अगर मास्टर किया तो मास्टर भी दे देंगे। तो 3 आप पोर्शन आपके सामने अवेलेबल हैं, तो तीनों आप दे सकते हैं। अगर आपके पास सिर्फ एक ही तालीम है FFSC वगैरह तो फर्स्ट वाले को ही सिर्फ सेलेक्ट करेंगे, फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपने क्या करना है, यहाँ पर आप जो है क्लिक हियर टू ऐड अनदर यूनिवर्सिटी इंटर, तो यहाँ पर अगर कोई और यूनिवर्सिटी ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है मज़ीद जो है आपकी अदर क्वालिफ़िकेशन ऐड कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, वरना आप जो है वही ही फिल करेंगे। उसके बाद वर्क एक्सपीरियंस है, अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो वर्क एक्सपीरियंस एंड रेलेवेंट फील्ड, अगर फील्ड में जो है आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर आप जो है इनमें से बता सकते हैं कितने साल का आपका एक्सपीरियंस है। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो नॉन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट अगर एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर कंपनी नेम बताएंगे, किस कंपनी में जो है आप जॉब करते थे, फ़ोन नंबर अपना बताएंगे। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट ड्यूरेशन बताएंगे, कब आपने शुरू की थी कब ख़त्म की, टोटल मंथली सैलरी कितना लेते थे, स्टार्टिंग एंडिंग, तो ये सारी डिटेल आपने फिल करनी है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है पोजीशन है, किस पोजीशन पर थे, डिस्क्राइब यूर वर्क का, आपके काम के बारे में थोड़ी बहुत डिस्क्रिप्शन बतानी है। रीज़न फॉर लिविंग, क्यों छोड़ा आपने जॉब, पोजीशन टाइटल, किस पोजीशन पर थे, इसी तरह
कंपनी नेम बताना है कि आप दूसरी जो है दूसरा एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हैं अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो, अगर नहीं है तो इस पोर्शन को छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद प्रोफेशनल एंड पर्सनल प्रेफरेंस, तो यहाँ पर आपने जो है बताना है कि अगर आपका कोई रिलेशनशिप यानी कि कोई आपका रिश्तेदार वगैरह इसमें जॉब करता है तो उसकी डिटेल यहाँ पर बता सकते हैं। सबसे पहले आपने रिलेशनशिप बताना है कि उसके साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, यानी कि प्रोफेशनल या पर्सनल। तो यहाँ पर आप जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर पर्सनल करता हूँ। टाइटल बताना है कि वो मिस्टर है या मिसेज है, तो वो सेलेक्ट करेंगे, उसका नाम बताएंगे। उसके बाद ऑक्यूपेशन बताएंगे क्या पेशा है उसका, पोजीशन क्या है। उसके बाद फ़ोन नंबर, उसका ईमेल एड्रेस और ईयर नॉन यानी कि कितने साल से आपको उसको जानते हो। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर जो है दिस पर्सन इज़ आर एयरलाइन एम्प्लॉय, तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो इसी तरह आप जो है जितने आपके रिश्तेदार यहाँ पर जॉब करते हैं तो यहाँ पर आप उसको उसकी इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, वगरना आपने एक ही दे देना है। अगर आपका कोई रिश्तेदार यहाँ पर जॉब नहीं करता तो आप इन सारे पोर्शन को छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अटैच फाइल का। अटैच फाइल में आपने क्या करना है, यहाँ पर रिक्वायर्ड है प्लीज़ अटैच फोटोग्राफ ऑफ योर सेल्फ, यानी कि अपना फ़ोटो सबसे पहले पासपोर्ट साइज फ़ोटो यहाँ पर आपने जो है अपलोड कर देना है। आपने अपनी फ़ाइल में रख लेना है, यानी कि आपने अपनी गैलरी में रख लेना है। जब फाइल में आएंगे आपने उसको सेलेक्ट करना है, या हम सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपने ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा। जब सेलेक्ट करेंगे ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है प्लीज़ अटैच ए गवर्नमेंट इशूज़ फ़ोटो आईडी, यानी कि आपने आईडी कार्ड की जो फ़ोटो है वो आपने यहाँ पर अपलोड करनी है। तो यहाँ पर आपने उसकी PDF फाइल बना लेनी है, यानी कि फ्रंट और बैक दोनों की पिक्चर बना के उसकी PDF फाइल बना के यहाँ पर आपने अपनी फ़ाइल में रख लेनी है। चूज़ फाइल करेंगे और उसको सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके यहाँ पर आप ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगी। उसके बाद रिक्वायर है, यानी कि आप यहाँ पर बताएं कि अटैच एजुकेशनल डॉक्यूमेंट फाइल, तो CV और सर्टिफिकेट वगैरह। तो यहाँ पर आप जो है अपने CV और अपने डिग्री वगैरह की एक PDF फाइल बना के उसको भी यहाँ पर आपने जो है चूज़ फाइल करके आपने उसको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर ऑटोमेटिक वो भी अपलोड हो जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्या करना है, नेक्स्ट यहाँ पर लास्ट में ये आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है सबमिट माय एप्लीकेशन का, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो आपका मुकम्मल तौर पर यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरह दोस्तों आपने अप्लाई करना है। इस तरह आप एयरप्लेन में कैबन क्रू या मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों ये थी जॉब की आज की न्यू इन्फॉर्मेशन। मज़ीद जॉब के रिलेटेड आप तक इन्फॉर्मेशन रोज़ाना डिटेल के साथ पहुँचती रहे तो इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को भी दबा दें। मुझे दीजिए इजाज़त दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।